लो भैया दोस्तों, ये देखो पहाड़ों में जंगली फूल। कितना ज़बरदस्त फूल खुला हुआ है। जैसे गुलाब गुलाब होता है ना, इस तरह का फूल है बिल्कुल। ये देखो कितना खूबसूरत, जैसे बुके होता है। कुदरत ने ऐसे ही पेड़ पे ये बुके बना दिया। लोग बात जोड़ जोड़ के बनाते हैं, कुदरत ने ऐसे ही निकाल दिया इसको। ये है कुदरत, ये है अल्लाह की शान। देख रहे हो कितना खूबसूरत लग रहा है। सुभान अल्लाह।